औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का सवाल करने वाले एक कारी साहब हैं। कहते हैं जी कि हकीम साहब, मेरी उम्र 30 साल है और मुझे बलगम बहुत ज़्यादा बनती है और मैं इसे ख़ारिज कर कर के थक जाता हूँ, लेकिन बलगम ख़त्म नहीं होती। इस बलगम की वजह से मेरे सर के बाल भी सफ़ेद हो रहे हैं और आगे माह रमज़ान शुरू हो रहा है और मैंने कुरान पाक भी पढ़ना है और मैं इस वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मेरा ब्लड प्रेशर भी अक्सर लो रहता है और थकावट बहुत ज़्यादा होती है। तो मेरे लिए कोई अच्छा सा नुस्खा तजवीज़ कर दें, कोई हल बता दें ताकि मैं इन अवारज़ात से निजात हासिल कर सकूं और माह रमज़ान में कुरान पाक तसल्ली के साथ पढ़ सकूं। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो और आपको कामयाबियों से नवाज़े। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूं और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो प्यारे भाई हाफिज़ साहब, बात यह है कि आपने जो मसाइल लिखे हैं उनसे लगता है कि आपका मिजाज बलगमी है और इस वजह से बलगम आपके जिस्म में ज़्यादा बनती है। तो सबसे पहले आपने बलगमी ग़िज़ाओं को बंद कर देना है, ठीक है। दूध वग़ैरह बंद कर देना है, दूध नहीं पीना, ठीक है। और उसके अलावा आपने चाय भी कम कर देनी है, जूसेस भी बंद कर देने हैं, चावल वग़ैरह भी नहीं खाने। उसकी जगह आपने इस तरफ या इस तरफ जो ग़िज़ाई चार्ट आपको दिखाया जा रहा है इनमें से आपने अपनी ग़िज़ाएँ रखनी हैं, इन्हीं में से खाना पीना है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला करम फरमाएगा और आपको बहुत जल्द जो है वो अफाका महसूस होगा। अब चंद होम रेमेडीज़ आप नोट कर लें और इनको इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो इंशाअल्लाह आपको बहुत ही जल्द रिज़ल्ट मिलेगा। पहली होम रेमेडी आप नोट कर लें, आपने लौंग 2 अदद लेने हैं और दारचीनी 2 ग्राम लेनी है। 1 कप पानी का लेना है और इसका कहवा बना लेना है, गुड़ से मीठा कर लेना है। सहरी और अफ्तारी में यानी 1 कप सुबह और 1 कप शाम आपने इस्तेमाल करना है। उसके अलावा आपने ये मुरक्कब इस्तेमाल करना है। भुने चने आपने लेने हैं 20 अदद, किशमिश लेनी है 5 अदद और इंजीर लेनी है 5 अदद। ये आपने सहरी और अफ्तारी यानी सुबह शाम इसको इस्तेमाल करना है। अब तीसरी होम रेमेडी इस्तेमाल कर लें, ये आपको मिलेगी पंसारी के पास। पंसारी के पास आपने चले जाना है, उससे आपने काकड़ा सिंगी ले लेनी है और उसको इंतहाई बारीक पाउडर कर लेना है, ठीक है। तो 1 ग्राम ये दवा यानी काकड़ा सिंगी, ठीक है, सुबह और शाम 2 टाइम इस्तेमाल करें। दूध के साथ इस्तेमाल करें या शहद के साथ इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला करम फरमाएगा और आपका गला भी ठीक हो जाएगा, बलगम भी ठीक हो जाएगी, जो ब्लड प्रेशर लो होता है वो भी ठीक हो जाएगा और आप बआसानी रवानी के साथ कुरान पाक की तिलावत कर सकेंगे, कुरान पाक सुना सकेंगे। तो हमें भी दुआओं में याद रखिएगा।